सुबह सवेरे इस खुशनुमा फिजा में गांव की जिंदगी की ताजगी और सुकून को महसूस कीजिए, जहां हर सुबह नई उम्मीदें और नई रोशनी लेकर आती हैं। डिजिटल मुसाफिर के वीडियोस में आपका दिल से स्वागत करता हूं। साउथ गुजरात के एक छोटे से गांव से आप तमाम को अस्सलामु अलैकुम। ये है अपना जोगवाड़। साउथ गुजरात का वो गांव जहां हर सुबह अपने अंदर एक नई कहानी समेटे होती है। यहाँ की सुबह में एक अजीब सुकून है, एक अलग सी ताजगी है जो शहरों के शोर और हंगामे से कोसों दूर है। यहाँ सुबह होते ही गांव के लोग अपने कामों में लग जाते हैं। खेतों में मेहनत करने वाले किसान और बच्चों के चेहरों पर एक नई उमंग और उम्मीद। यहाँ की हवा में मिट्टी की महक है जो मेहनत और सादगी से भरी है। जोगवाड़ के हर घर, हर पेड़, हर गली में एक अपनापन है, एक पुरानी यादों की मिठास है, गांव के प्रति प्यार और अपनापन है। यहाँ की छोटी छोटी सी खुशियां ही असली खुशी का मतलब सिखाती है। जोगवाड़ की सुबह सिर्फ एक सुबह ही नहीं बल्कि एक एहसास है जो दिल को छू जाता है। यहाँ लोग कम में भी खुश हैं और हर चेहरे पर शांति की झलक है, क्योंकि इनके पास सादगी की वो दौलत है जो शायद किसी शहर में नहीं मिल सकती। यहाँ वक्त शहर से धीरे धीरे चलता है, लेकिन हर हर पल अपना लुत्फ देता है। जोगवाड़ की सुबह में एक जीवन है, एक ऊर्जा है, एक कहानी है, एक ऐसी खुशी और फीलिंग है जिसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। यहाँ की मिट्टी, यहाँ की जमीन, यहाँ का पानी, ये सब कुदरत का अनमोल तोहफा है। दोस्तों, ये हरी भरी जमीन, ये खेत और ये पानी, ये सब हमारे गांव की असली धरोहर है। अगर हम आज इन्हें बचाने की कोशिश नहीं करते तो आने वाली पीढ़ियां सिर्फ इनकी यादों में इन्हें ढूंढेंगी। आइए हम सब मिलकर संकल्प लें कि हम अपनी जमीन और पानी की सुरक्षा करेंगे और वृक्षों की रक्षा करेंगे। दोस्तों, अगर आपको भी गांव से प्यार है, लगाव है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और मुझे और मेरे गांव को अपनी दुआ में जरूर याद रखें। शुक्रिया, धन्यवाद।